तो गाइस फिर आज हम लोग वापस लेके आ गए हम लोग का बिजनेस का चैप्टर नंबर 1 फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट। तो इसमें क्या है गाइस, इसमें हम लोग के 5 होते हैं फंक्शंस, जिसे हम लोग बोल सकते हैं एलिमेंट ऑफ मैनेजमेंट ऑल्सो। तो फर्स्ट प्लानिंग, सेकंड ऑर्गेनाइजिंग, थर्ड स्टाफिंग, फोर्थ डायरेक्टिंग एंड फिफ्थ कंट्रोलिंग। प्लानिंग में क्या, डिसाइडिंग इन एडवांस व्हाट टू डू इन फंक्शन एंड हाउ टू डू इट। ठीक है, प्लानिंग में हम लोग प्लान करते हैं कि हम लोग को क्या करना है और फ्यूचर में हम लोग को क्या करना है। और ऑर्गेनाइजेशन, और फिर ऑर्गेनाइजिंग आता है, इसमें हम लोग ड्यूटीज़ को असाइन करते हैं और ग्रुपिंग टास्क को ग्रुप में करते हैं, जिससे और जितनी भी हम लोग की रिसोर्सेज होते हैं, अथॉरिटी एंड एलोकेटिंग रिसोर्सेज रिक्वायर्ड टू कैरी आउट ए स्पेसिफिक फंक्शन। हम लोग एक अच्छा सा स्पेसिफिक फंक्शन, एक स्पेसिफिक प्लान करने के लिए हम लोग अथॉरिटी को एलोकेट करते हैं कि हमारा जो रिसोर्सेज है उसको अवेलेबल करते हैं। ठीक है गाइस। डायरेक्टिंग इज़ लीडिंग, इन्फ्लुएंसिंग एंड मोटिवेटिंग एम्प्लॉयज़ टू परफॉर्म द टास्क असाइन्ड टू देम। डायरेक्टिंग में क्या होता है गाइस, ये लोग क्या करते हैं, जो डायरेक्टिंग के पहले स्टाफिंग भी था, तो स्टाफिंग सुन लीजिए। स्टाफिंग इज़ फाइंडिंग द राइट पीपल फॉर द राइट जॉब। स्टाफिंग में क्या होता है, हम लोग ने प्लानिंग कर ली, ऑर्गेनाइज कर दिया, सामान ले आया, सब कर लिया। अब हम लोग को एक सही इंसान भी तो चाहिए सही जॉब के लिए। अगर हम लोग कोई जॉब कर रहे हैं तो उसके लिए हम लोग को कोई पीपल तो चाहिए, एम्प्लॉयज़ तो चाहिए। तो हम लोग को क्या करना है, ढूंढना है राइट पीपल फॉर द राइट जॉब। राइट पीपल मतलब सही इंसान सही जॉब के लिए। ठीक है, फिर आता है हमारा डायरेक्टिंग में हम लोग अगर इंसान को ढूंढ लिए, तो हम लोग जो एम्प्लॉय हमारी कंपनी में आए हैं उनको हम लोग को लीडिंग करना है, देखना है कैसे करें, इन्फ्लुएंसिंग करना है और एंड मोटिवेटिंग, उनको मोटिवेट भी करना है, उनको वो एक्टिवेट करना है, एक्टिव करना है। कैसे करते हैं हम लोग, मोटिवेट करके, लीडिंग करके, बता के, समझा के, ये सब करके। और उसके बाद आता है कंट्रोलिंग, द लास्ट पॉइंट ऑफ फीचर्स फंक्शंस और एलिमेंट ऑफ मैनेजमेंट। क्या है कंट्रोलिंग इज मॉनिटरी द ऑर्गेनाइजेशनल परफॉर्म्स टूवर्ड्स द अटेनमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स। कंट्रोलिंग क्या होता है, वो हम लोग को उसको एक कंट्रोल करने का भी बहुत बड़ा गोल होता है। हम लोग को उस चीज़ को कैसे कंट्रोल करना है, कैसे उसको ऑर्गेनाइज कर लिया, हम लोगों ने प्लानिंग कर ली, उसकी ऑर्गेनाइज कर ली, स्टाफिंग कर ली, ढूंढ ली इंसान को, सही पीपल को फॉर सही जॉब के लिए, डायरेक्टिंग कर ली, फिर कंट्रोलिंग कर ली। हम लोग को कंट्रोल करना बहुत अच्छे से आना चाहिए। वो कंट्रोल करना भी एक छोटा मामूली टास्क नहीं है, इसको भी हम लोग को अच्छे से करना चाहिए। ऑर्गेनाइजेशन को परफॉर्म करने के लिए, हम लोग को ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स को पूरे करने के लिए कंट्रोलिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, कोऑर्डिनेशन क्या होता है। तो देखिए गाइस, तो द इनहेंस ऑफ मैनेजमेंट, कोऑर्डिनेशन इज एक टाइप का फोर्स होता है जिसमें जितने जो फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट होते हैं, फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट का आप समझ रहे हैं, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, जैसे प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, ये सब आते हैं। कोऑर्डिनेट, सबको चीज़ को मिलाने का, कोऑर्डिनेट करने का काम करता है, इसको कोऑर्डिनेशन कहते हैं। और जितने भी अलग अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं, उसकी जो एक्टिविटीज़ होती है उसको इंटीग्रेट करने का काम कोऑर्डिनेशन करता है। तो इसके आगे जो हमारा पॉइंट आता है वो होता है कि इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं। ये सब गाइस इसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। तो फिर पहला कैरेक्टरिस्टिक है इंटीग्रेट द ग्रुप एफर्ट्स। जितने भी ग्रुप एफर्ट्स होते हैं उसको इंटीग्रेट करना बहुत अच्छा कौन कर लेता है, कोऑर्डिनेशन। अगर हम लोग मैनेजमेंट कोई आसान और छोटा सा तो प्रोसेस है नहीं, और जो इतना बड़ा प्रोसेस है उसको कौन करता है, सबसे अच्छा कोऑर्डिनेशन ही कर पाता है। ग्रुप एफर्ट्स को इंटीग्रेट करना, कोऑर्डिनेट करना सब चीज़ों को, ठीक है, ये कोऑर्डिनेशन करता है। तो मतलब इट इंटीग्रेट द ग्रुप एफर्ट। जो हमारा सेकंड आता है वो सेकंड आता है इट इंश्योर यूनिटी ऑफ एक्शन। जितने भी यूनिटी, बहुत सारे लैक ऑफ एक्शंस हो रहे हैं उसको करना। तो और जो हमारा थर्ड पॉइंट आता है, ये कॉन्टीन्यूस प्रोसेस है गाइस, और उसके आगे बताएं, ये भी एक कॉन्टीन्यूस प्रोसेस है और ये परवेसिव है। ठीक है, उसके बाद आता है डिलाइब्रेट फंक्शन। ये एक डिलाइब्रेट फंक्शन है। और जो हमारा लास्ट आता है, इसका जो लास्ट पॉइंट है वो है ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑल मैनेजर्स। जितने भी मैनेजर्स होते हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑल मैनेजर्स, उनको जो कोऑर्डिनेट करता है, कौन करता है, कोऑर्डिनेशन करता है। इंटीग्रेट कौन करता है, कोऑर्डिनेशन करता है। मैनेजमेंट एक, आपको पता है कि छोटा प्रोसेस नहीं है। हम लोग अभी करें कि मैनेजर क्या होता है, एक कॉमन डायरेक्शन देता है उनकी एम्प्लॉयमेंट एक इंडिविजुअल को कि वो अच्छे से अपना काम करे। उसी तरह जो कोऑर्डिनेशन है वो मैनेजर्स को देता है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को बताता है, उसको बताता है कि ये आपको, इसको डायरेक्शन देता है मैनेजर्स को, और मैनेजर्स एम्प्लॉयज़ को देते हैं। तो यहाँ पर हम लोग का चैप्टर नंबर 1 नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट होता है ख़त्म। तो आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, सी यू।